अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं वकार हसन और आज का व्लॉग करने पे शुरू। अज अस एक पखे का OH1 का फॉल्ट आना पे उसको ख़त्म करना, उस पखे जाम थे करें तो वंज के देखते हैं उन्हें फैन का क्या मसला आना पे वो दिखाने। तो सारी वीडियो के नाल जुड़े रहो भाई, लाइक तो सब्सक्राइब लाजमी किया करो सारी वीडियो। ये नवा चैनल मैं बनाया इंशाल्लाह, इस वीडियो डेली अपलोड कर। कोई भी मसला हो चाहे तो सारे को पूछ सकते हो, इन्वर्टर के बारे 12 के बारे तो सारा फुल तावन कराए, लाइक कमेंट्स लाजमी करें। जल्दी जल्दी मैं सोलर से पहुँच में हमारा आप तक करेंगे हैं तो मुकम्मल डिटेल दे सकते हैं। माशाल्लाह जी, इस इन्वर्टर में फैन बिल्कुल पा चुके हैं, फिर बिल्कुल ओके हो चुके हैं माशाल्लाह। तो सोने इस मोटर दी सील पाऊंगे, मोटर जब बाहर खड़ी है ना इधर सील चैनल से चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लेगा। मेरा थोड़ा गला खराब है हूँ, मैं लाता पे फूज अंदर बात तो इससे मुकम्मल E1 पखे हो गए। चेक करा देगा थोड़ा।